ये चिकन 30 रुपए का है। ये चिकन 20 रुपए का है, ले जाओ। ये चिकन 15 रुपए का हो गया है, ले जाओ ले जाओ। चिकन 10 रुपए का हो गया है, ले जाओ ले जाओ। मुझे दे दो 10 रुपए में। ठीक है, ले जाओ, 10 रुपए मिल गया। अब देखो मेरा कमाल, 50 का 2 चिकन। 50 का 2 चिकन, लाओ मुझे दे दो।